चारी का डिबाड़ी अच्छा कहीं यार चार मेरे ऐसे रखा है तो तू है तेरे को कितना फर्क है यार दोस्त नहीं करना पड़ेगा बाबू लपड़ा आया बाबू तक हाँ देखो अच्छी लगा जा रहा फटाफट और लेकिन लगा जा रहा है क्या फोन वाला से निकालने का है बात मोबाइल क्या था ले आया मैं क्या मैं तो लगा रहा लोगों को क्या करें ये करें ये दुनियादारी घुस गई है कल नहीं पता अगर ऊपर एक बंदे ये तो गाल का है बच्चा वो फोन गरम है ना कैसे कर दे लेकिन यार आपका वालदेन है ना वो जैसे मर्जी हाँ जी लेकिन उनकी इज्जत करनी चाहिए लेकिन नहीं कर दे तो अली रहा पता है तो मैं खाना बात में नहीं सकाई दूसरा काम करना पाजी भी बंदा है मामा जी भी कह रहा था चाचा जी क्या करके पता है खराब कौन करता मुझे मुझे बोलते रहे वो भी असली गल करते रहे इंज ते फलाना पता है अगला बंदा समझ लो जाती लागू दे आने यार ऐसे अगर तू जाएगा जिसके पास जब लगाएगा तू जागी सही चलेगा फिर तुझे 24 फोन करनी पड़ेगी तेरा 7-8 1000 क्या खर्चा और पता नहीं वो जो लगाते मोबाइल को कुछ छेड़ छाड़ करेगा तो कोई मार हो जाएगा तो ना प्लीज मेरी वीड है वीडियो निकाल दे जाने कारों में राजियो किधर जा रहे हो इसे राजियो अरे गाजर जाने वाले हैं हाथ पाइलट दे दो हां लगे यार हेलो हेलो
ਚਾਰੀ ਤੁਹਾਡੀ ਭਾਰੀ अच्छा कहीं यार चार मेरे 80 रखा है तू है तेरे को जगह भरा दे यार दोस्त बाबू लपड़ा बाबू कर हाँ देखो अभी लगा जा रहा फटाफट और लेकिन लगा जा रहा है क्या फोन वाला जब जाने का है बात ओवर क्या था ले आया मैं तो लगा लोगों को क्या करें कोई भी करे ये दुनियादारी घूमी है कल नहीं पता अगर ऊपर एक बंदा ये तो गल कर दे बच्चा वो फोन गरम है ना कैसे कर दे लेकिन यार आपका वालदैन है ना हाँ वो जैसे मर्जी हाँ जी लेकिन उनकी इज्जत करनी चाहिए करनी चाहिए लेकिन नहीं कर दे तो अली रहा पता है कि मैं खाना मार में चली सका दूसरा गल करनी और बाजी भी कहता है मामा जी भी कह रहा था चाचा जी क्या करके पता समझ लो जाती लागे यार ऐसे अगर तू जाएगा जिसके पास जब लगाएगा तू जागी सही चलेगा फिर तुझे 24 करनी पड़ेगी तेरा 7,000 क्या खर्चा और पता नहीं वो जो लगाते मोबाइल को कुछ छेड़ छाड़ करेगा तो कोई मार हो जाएगा तो ना अगर तू मेरी वीड में निकाल दे जाने कारों में रखियो किधर जा रहे हो इसी में रखियो अरे गाजर जाने वाले हम हाथ पाइलट दे दो हां लगे रहा हेलो हेलो